गांव के मंदिर की घंटी चोरों ने चुरा ली थी। पूरे गांव में उदासी छा गई थी, क्योंकि वह घंटी वर्षों से हर सुबह श्रद्धा से बजाई जाती थी। गौरी गाय रोज मंदिर जाती और घंटी को खोजने की कोशिश करती। एक रात उसने देखा कि कुछ लोग जंगल में घंटी छुपा रहे थे। गौरी ने बिना डरे उनका पीछा किया, अपनी ताकत से एक चोर को गिरा दिया और घंटी उठाकर भागी। सुबह गांव वालों ने देखा कि मंदिर के द्वार पर घंटी रखी थी। सबने गौरी को प्यार से गले लगाया। अरे यह क्या, आपने इस बहादुर गाय के लिए एक लाइक सब्सक्राइब नहीं किया?